अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो क्या हाल चाल है आप सब लोगों का। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो भाई लोग, हमारे जो बजरी पैट्स हैं उन्होंने अंडे दिए हुए हैं और वो जो है ना अपनी मटकी में दोनों बैठे हुए हैं। और वो इनको अंडे दिए हुए तकरीबन 11 दिन हो गए हैं और तकरीबन 21 दिनों के बाद जो है ना इनमें से बच्चे निकलना शुरू हो जाएंगे। तो इसके अलावा हमारी जो वाइट फीमेल थी उसने जो 4 अंडे दिए थे, 4 में से एक अंडे में से उसने बच्चा निकाला था। वो जो कि अनफॉर्चुनेटली वो डेड हो चुका था। अब 3 अंडे रह चुकी हैं और तीनों अंडों में से तकरीबन एक आधे दिन में या 2 दिन में बच्चे जो है ना वो निकलना शुरू हो जाएंगे। तो आप ये देख सकते हैं कि जो अंडा है ना सामने, ये बिल्कुल रेडी है। इसमें एक आधे दिन में बच्चा जो है ना वो निकलना शुरू हो जाएगा। तो आप जो है ना इसको, जैसे ये अंडे में से बच्चा निकालेगा तो इसको हमने खुद हैंड फीड से इसको अब जो है ना बड़ा करना है। ये पहले एक छोड़ दिया था मैंने बच्चा, तो इसने जो है ना फीमेल ने उसको मार दिया था। तो अब जैसे ही इसमें से बच्चा निकालेगी ये फीमेल, तो उसको मैंने हैंड फीडिंग के साथ जो है ना इसको अब हैंड फीड करवाऊंगा, क्योंकि पहले मैंने छोड़ दिया था ऐसी मटकी के अंदर। तो उसने जो है ना वो बच्चे को फीड वगैरह नहीं करवाई और वो जो बच्चा तो है ना जो डेड हो चुका था। तो अब जैसे ही ये बच्चा निकलेगा तो उसको हैंड फीडिंग के ऊपर जो है ना मैं लेके आऊँगा। तो इस तरह की मज़ीद वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आता है आपको लाजमी पहुँच जाए। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़, थैंक यू।